दिखाओ। ये क्रीम कब से है आपको शोल्डर में? हो गया काफी टाइम हो गया, 1 साल हो गया। अभी कितना, अभी 3 कितने हमसे 4-5 सेशन कर चुके ना, हाँ। तो कितना इम्प्रूवमेंट आया 5 सेशन के अंदर? हाँ आए हैं, मतलब 30-40% आ गए। पहले यहाँ कितना नहीं जाता था, अभी जाने लग गए काफी हद तक। दर्द में भी अंतर आया थोड़ा सा। बट अभी ये कंप्लीट एंड भी नहीं जा रहा है अब बिल्कुल, है ना, 180 डिग्री नहीं जा रहा है। और पीछे की तरफ करके दिखाओ जरा कितना जा रहा है। पीछे अभी टच भी नहीं हुआ। ठीक, अभी हम करते हैं एडजस्टमेंट, उसके बाद देखते हैं कितना बढ़ा दिया। ये वाला नहीं होता है। और लेटने में भी आप जो बोल रहे थे कि ये वाला नहीं होता। बेटर हुआ पहले से? हाँ थोड़ा सा हुआ, लेकिन बहुत बढ़िया। थोड़ा सा निशान रह जाएगा और 2-3 दिन में चला जाएगा, इससे आपका थोड़ा सा मूवमेंट और इम्प्रूव हो जाएगा। निशान भी ठीक हो जाएगा तो। नहीं ठीक हो जाएगा, डोंट वरी, बेटर होगा। मैं उम्मीद कर रही थी ठीक करना है, बेटी सारी कर रही ठीक करना है। आप ऊपर उठाइए, लेकिन नहीं ले जाओ पूरा। इसको भी करिए। सामने से लाइए। पीछे ले जाओ, पीछे आओ और ऊपर उठाओ, जाएगा भी और ऊपर चला जाएगा। वेरी गुड। गुड। बेटर हुआ? पहले से काफ़ी बेटर हो गया है।